ये मासूम लड़का अपने स्कूल का प्रोजेक्ट बना रहा होता है, लेकिन इसके पास कोई कंपास नहीं होता है, जिस वजह से ये लड़का अपने हाथों से ही गोल पारने की कोशिश करता है, बट गोल नहीं पड़ता है। तभी पीछे से ये मासूम भैया आते हैं और अपने छोटे भाई को ऐसा करता देख लेते हैं और इनको काफी ज्यादा बुरा लगता है। और तभी ये मासूम भैया सोचते हैं कि मैं अपने भाई को कंपास खरीद कर दे नहीं सकता तो क्या हुआ, मैं अपने छोटे भाई के लिए एक कंपास बना तो सकता हूँ। और ये मासूम भैया जंगल में रहते हैं, इसीलिए ये भैया जंगल में मिलने वाले सभी सामानों खासकर बम्बू का यूज करके एक बहुत ही प्यारा सा कंपास बनाने में लग जाते हैं। चलो आप लोग एक बात बताओ, आप लोग पंखा में रहते हो कि एसी में? मेरी तरह पंखा में रहने वाले लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और कमेंट में जरूर बताना कि आपका मोबाइल कितना % चार्ज है। ये मासूम भैया कंपास बनाकर अपने भाई को दे देते हैं और इनका भाई कंपास लेकर काफी ज्यादा खुश हो जाता है।